सब्सक्राइब कीजिए फैक्टेक चैनल को और इस बेल आइकन को दबा दीजिए मेरी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हाय फ्रेंड्स, आज हम सभी आर्टिफिशियल रेन के बारे में जानेंगे। तो फिर हम सभी पहले इसके बारे में कुछ जान लेते हैं। इसका प्रयोग बहुत सारे देशों के द्वारा अपने एग्रीकल्चर लेवल को बढ़ाने के लिए किया जा रहा है। आज चाइना, रूस, इंडिया, अमेरिका तथा अन्य और भी देश इसका प्रयोग कर अपने एग्रीकल्चर लेवल को बढ़ा रहे हैं। तो फिर चलिए आज हम सभी यह जानते हैं कि कृत्रिम वर्षा कैसे कराई जाती है, इनमें किन किन रसायनों का प्रयोग किया जाता है। तो फिर चलिए हम अपनी वीडियो को शुरू करते हैं। अच्छी कृषि पैदावार तभी होगी जब पर्याप्त वर्षा हो। कई बार पर्याप्त वर्षा न होने के कारण ऐसी स्थिति आ जाती है जिस समय फसल को पानी की जरूरत होती है वह भीषण गर्मी में तप रही होती है। इस सिचुएशन को हम सभी ड्रॉट भी कहते हैं। वैज्ञानिकों ने बारिश की अनिश्चितता तथा कम बारिश की समस्या को निपटने के लिए आर्टिफिशियल रेन का उपाय सोचा है। आर्टिफिशियल रेन कराने के लिए आर्टिफिशियल क्लाउड्स बनाए जाते हैं, जिसे बनाने के लिए हमें सिल्वर आयोडाइड और ड्राई आइस जैसे ठंडा करने वाले केमिकल्स का प्रयोग करना पड़ता है। इसी से कृत्रिम वर्षा कराई जाती है। कृत्रिम वर्षा मानव निर्मित गतिविधियों के माध्यम से बादलों को बनाने फिर उनसे वर्षा कराने की क्रिया को कहते हैं। कृत्रिम वर्षा को क्लाउड सीडिंग भी कहा जाता है। क्लाउड सीडिंग काफ़ी इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसे बड़े बड़े एग्जामों में भी पूछा जाता है। क्लाउड सीडिंग का पहला प्रदर्शन जनरल इलेक्ट्रिक लैब द्वारा फरवरी 1947 में बाथवर्स्ट, ऑस्ट्रेलिया में किया गया था। आर्टिफिशियल रेन से मतलब एक विशेष प्रक्रिया द्वारा बादलों की भौतिक अवस्था में कृत्रिम कर्ष के बदलाव लाना होता है जो वातावरण को बारिश के अनुकूल बनाता है। बादलों के बदलाव की यह प्रक्रिया क्लाउड सीडिंग कहलाती है। कृत्रिम वर्षा प्रक्रिया को 3 चरणों में पूरी किया जाता है। पहले चरण में रसायनों का प्रयोग इस्तेमाल करे वांछित इलाकों के ऊपर वायु के द्रव्यमान को ऊपर की तरफ भेजा जाता है जिससे वे वर्षा के बादल बना सके। इस प्रक्रिया में कैल्शियम क्लोराइड, कैल्शियम कार्बोनाइड, कैल्शियम ऑक्साइड, नमक और यूरिया के यौगिक तथा यूरिया व अमोनिया नाइट्रेट के यौगिक का प्रयोग किया जाता है। बहुत सारे बड़े बड़े नदी एवं तालाबों के पानी को सुखाकर उसे एवोपरेशन की प्रक्रिया से ऊपर भेजकर बादल पहले बनाया जाता है। ये जो यौगिक जिसे मैंने अभी तुरंत ही बोला वह हवा से जल वाष्प को सोख लेते हैं और संघनन की प्रक्रिया शुरू कर देते हैं। इस चरण में बादलों के द्रव्यमान को नमक, यूरिया, अमोनिया नाइट्रेट, सूखी बर्फ और कैल्शियम क्लोराइड का प्रयोग करके बढ़ाया जाता है। पहले 2 चरण बारिश योग्य बादल के निर्माण से जुड़े हैं। तीसरे चरण की प्रक्रिया तब की जाती है जब या तो बादल पहले से बने हुए हों या मनुष्य द्वारा बनाए गए हों। इस चरण में सिल्वर आयोडाइड और सूखी बर्फ जैसे ठंडा करने वाले रसायनों का बादल में छिड़काव किया जाता है। इससे बादलों का घनत्व बढ़ जाता है और संपूर्ण बादल बर्फीले स्वरूप में बदल जाते हैं। जब वे इतने भारी हो जाते हैं कि और कुछ देर तक आसमान में लटक नहीं सकते तो बारिश के रूप में बरसने लगते हैं। सिल्वर आयोडाइड को निर्धारित बादलों में प्रत्यारोपित करने के लिए हवाई जहाज, विस्फोटक रॉकेट्स तथा गुब्बारों का प्रयोग किया जाता है। इस तकनीक को सन 1945 में विकसित किया गया था। आज लगभग 40 देश इसका प्रयोग कर रहे हैं। हवा के जरिए क्लाउड सीडिंग कराने के लिए आमतौर पर विमान की मदद ली जाती है। विमान में सिल्वर आयोडाइड के 2 बर्नर या जनरेटर लगे होते हैं जिनमें सिल्वर आयोडाइड का घोल उच्च दाब पर भरा जाता है। तो फिर आज हम सभी ने आर्टिफिशियल रेन के बारे में जाना। इस वीडियो का टॉपिक मैंने बहुत पहले दिया था लेकिन इसे मैं आज बना रहा हूँ। तो फिर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक, कमेंट, शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।